हेलो भाई, अब हम करेंगे यहाँ पे लैट्रिन कनेक्शन होगा इसमें। हमारे यहाँ पे सीट जमेगी, यहाँ पे हमारा मुर्गा जमेगा। और जो हमारा हॉल है, अब अभी हमारा हॉल बाकी है इसमें। अब इसमें हॉल करेंगे हम अंदर। अरे गाइस, हमारा ये हथौड़ा निकल गया है, देखो। हॉल करते समय बहुत बुरा हुआ भाई। पूरा हमारा बंद हो गया, हमारा पाइप जाएगा अंदर। और ये सारे थोड़ा अच्छे से करिए। अस्सलाम वालेकुम। जय हमारे यहाँ पर मुर्गा जमेगा, उसके लिए खड़ा हो रहा है। और ये हमारा भाई मिस्त्री है, कलमदर मिस्त्री। और ये हमारा ठेकेदार है, खड़ा ये करो अंदर कर जाओ। बुरी जिंदगी। हाँ डाल दे लो भाई, हमारी अब सीट जम चुकी है। यह प्रॉपर सीट जमाने का तरीका ये है।